अस्सलाम वालेकुम। सब कैसे हैं? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। और जो लोग नहीं ठीक, अल्लाह ताला आप सबको जल्दी से सेहतयाब करें। तो जनाब, आज की मेरी वीडियो है एक इम्यूनिटी बूस्टिंग टी के ऊपर, जो कि मैं खुद भी डेली पीती हूँ, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर की जाए। ठीक है जी। अच्छा, इम्यूनिटी बूस्टिंग टी हमारे कुव्वत मुदाफ़ियत को स्ट्रॉन्ग करती है। ठीक है, तो जनाब ये वीडियो आपने जो है वो गौर से देखनी है और एंड तक देखनी है, और इस टी को अपनी डेली रूटीन में ऐड करना है। अच्छा, कफ हो, किसी को फ्लू हो, उन लोगों ने 2 कप डेली लेने हैं, और जो लोग नॉर्मल हैं उन्होंने 1 कप पर डे लेना है। ठीक है, ताकि इम्यूनिटी बूस्ट रहे और जल्दी से आप लोगों को कोई भी चीज़ अफेक्ट ना करे। ठीक है, और जो नहीं ठीक वो जल्दी से ठीक हो जाएंगे। चलते हैं रेसिपी की तरफ। अच्छा जी, इसके लिए हमें चाहिए दालचीनी, 2-3 टुकड़े दालचीनी के ले लें, अदरक ले लें थोड़ा सा, और फिर हमें चाहिए सब्ज चाय के फुल लीव्स, वो आधा चम्मच मैंने लिया है। हल्दी चाहिए, आधा चम्मच मैंने हल्दी ली है। 2-3 जवे जो है वो लहसुन के ले लें, और जो है सौंफ ले लें, आधा चम्मच मैंने सौंफ का लिया। ठीक है जी, ठीक है। अच्छा, जब ये हल्का सा बॉईल होना स्टार्ट हो जाएगा, इसके अंदर हम डालेंगे दालचीनी, 2-3 उसकी जो स्टिक्स है ना, वो 2-3 कप के लिए इनफ है। फिर इसके अंदर डालेंगे हम लोग अदरक, फिर लहसुन डालेंगे, फिर डालेंगे ग्रीन लीव्स, ग्रीन टी के ड्राई लीव्स, फिर डालेंगे सौंफ और हल्दी। अब इसको 10 से 15 मिनट हम लोगों ने पकाना है। और इसको अब हम कवर कर देंगे। ठीक है जी, तब तक हम लोग जो है वो कप्स रेडी कर लें। इसमें हम लोगों ने डालने हैं लेमन। ठीक है, और ये विटामिन सी इसमें होता है, जो इम्यूनिटी बूस्ट करने में हमारी बहुत हेल्प करता है। वेट, एक काम तो रह गया। आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि अपकमिंग वीडियोस आप लोगों तक जल्दी जल्दी पहुंच जाएं और आप लोगों से कुछ भी मिस ना हो जाए। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। अच्छा, चले मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।